तो हेलो नमस्ते सत श्री अकाल फ्रेंड्स, कैसे आप लोग। तो स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। गर्मी सर्दी हो या वर्षा सदा चलता रहेगा GZ01 का ही चर्चा। तो यार आज हम लोग गए शूज़ देख सकते हैं आप, ठीक है ना। तो अब हम कर रहे हैं इसकी अनबॉक्सिंग। कुछ था नहीं हमारे पास अब कंटेंट, तो हमने इसको कंटेंट बना लिया। तो यार अब इसको करके ओपन, बिल निकालते हैं हम पहले सबसे इसका। ये आ गया हमारे पास बिल। तो अब हम बिल वगैरह है जो भी है इसके अंदर सारा कुछ वो अब हम खोल रहे हैं। और एक साइड से फट गया था जब मैं खोल रहा था इसको। तो यार अभी हम पहले इसको निकालते हैं, इसको रखते हैं बॉक्स के नीचे। आप कभी देख सकते हैं तो ऊपर से नीचे। तो यार अब मैं इसके अंदर पढ़ लेता हूँ, थोड़ा सा आपको बता देता हूँ क्या क्या है जो आप लोगों ने मंगाया होगा कुछ ना कुछ। तो इसके अंदर भी सेम ऐसे ही आता है। तो स्पोर्ट्स सब कुछ लिखा है इसके ऊपर, मतलब जो हमारा ये शूज़ हैं उसकी सीरीज़ वगैरह सब कुछ की है ऐसे हैं। स्पोर्ट्स शूज़ हैं ये वो। तो एड्रेस वगैरह सब कुछ ठीक है ना। तो सबका एड्रेस है इस पर। चलो अब हम इसको भी नीचे रख देते हैं। अब हम खोलते हैं हमारी मेन चीज़, जो जिस चीज़ की अनबॉक्सिंग है। वेट ना कराते हुए एक कट इधर से, एक कट इधर से। एक क्या हो गया, सॉरी। तो अब यार इधर से हम करते हैं थोड़ी सी इसकी कटिंग। ये क्या हो गया, टेप बड़ी खतरनाक लगाई। चलिए ये हो गया, खुलता ही जा रहा है और ये हमने खो दिया। तो फाइनली अब हमारे शूज़ आने वाले हमारे सामने लाइव। फोटोज वगैरह में तो हमने देख ही लिया था यार, बाहर से इतना बड़ा लग रहा है डब्बा, अंदर से छोटा था निकल। देखते हैं इस पे वही सेम सारा कुछ लिखा हुआ। ये कुछ नया जो है इस पे थोड़ा चार्जेस वगैरह, टोटल चार्ज वगैरह कुछ है। सेल ऑर्डर, सेल रेफरेंस नंबर। चलो इसको भी अभी हम नीचे ही रखते हैं इसके बॉक्स के। तो फाइनली ये है हमारा बॉक्स। तो यार UK नंबर 7, यूरोप 40.5, USA नंबर 8। तो यार काफ़ी बढ़िया शूज़ है। प्राइस नहीं बताना चाहूँगा मैं आपको इनका, फिर कमेंट आएंगे फुकरा फुकरी करना ये है जो आएंगे बता रहा फालतू में। तो इसका मैं प्राइस नहीं बताऊँगा आपको। हम अभी इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग तो हो ही गया, ये है इसका बॉक्स। तो अब देखते हैं इसमें शूज़ कैसे आए हैं हमारे। वाओ, देख सकते हैं आप, ये है हमारे शूज़। बढ़िया लग रहे हैं ऐसे, कलर भी और सब कुछ दोस्तों बढ़िया शूज़ हैं। तो यार अब आपने देख ही लिए हैं हमारे ये शूज़। तो काफ़ी ही सुंदर शूज़ है, काफ़ी मतलब देख के बढ़िया लग रहे हैं शूज़ हमारे। ये देख सकते हैं आप, ठीक है। तो अभी हम इनको रख देते हैं बाद में, क्योंकि यार एक्चुअली ये शूज़ मेरे नहीं है, ये भैया के शूज़ हैं और भैया भी यहाँ है नहीं। तो अभी हम इसको पहन के दिखा नहीं सकते, तो बाद में आएगी वो भी वीडियो, या फिर छोड़ो यार उसका करना है। अभी आपने अनबॉक्सिंग देख ही लिया है। शूज़ बढ़िया लगे तो भी बताना, नहीं लगे तब भी बताना। और यार रेट मत पूछने से बात होगी, फिर किसी को दिल का दौरा वगैरह पड़ गया फिर रेट सुन के मजाक कर रहा हूँ। हाँ ठीक रेट है, काफ़ी मतलब उसमें मिल गया हमें डिस्काउंट, अच्छा चल रहा था इन शूज़ पे। तो यार आज की वीडियो में बस इतना ही दिखाएंगे।
पड़ा था। तो इसके साथ आखिरी में झंडा दिखाते हुए जय हिंद, मिलते हैं किसी बढ़िया सी अगली वीडियो में। So thank you for watching this video. Like, subscribe and share my video. Thank you.